हेलो दोस्तों, स्टडी एकेडमी के सारे व्यूअर्स और पहली बार जो स्टडी एकेडमी के चैनल पर विजिट कर रहे हैं, तो उन सब लोगों का आपके अपने चैनल स्टडी एकेडमी पर मैं स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल चुका होगा कि इस वाली वीडियो में हम आप लोगों के लिए क्या अपडेट लेके आए हैं। तो जिन्होंने भी अभी तक स्टडी एकेडमी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जो एसएससी सीएचएसएल 2018 जिसका जो टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट का की जो डेट थी एसएससी की तरफ से 30 जून फिक्स की गई थी, तो उसी रिगार्डिंग हमारी जो एसएससी के हेडक्वार्टर में जो बात हुई थी, तो उसी के रिगार्डिंग ये वाली कॉल रिकॉर्डिंग है। तो इससे हम इतना तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एसएससी का जो रिज़ल्ट है, जैसा उन्होंने डेट को बोला था, तो उस हिसाब को से वो अपना रिज़ल्ट 100% आप लोगों को दे देंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात और बिग अपडेट अब के आप लोगों के लिए ये है, जिसको आप लोगों को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस बार आप लोगों का जो भी रिज़ल्ट आएगा एसएससी सीएचएसएल का, वो आप लोगों का फाइनल रिज़ल्ट आएगा, जिसमें कम से कम 9,000 से 10,000 के बीच में बच्चे बुलाए जाएंगे और उन्हीं का ही डीवी किया जाएगा। जो 9,000 से 10,000 बच्चे सेलेक्ट होंगे, क्योंकि हर बार एसएससी में कुछ रूल एंड रेगुलेशन अलग थे, तो इस बार ज़्यादा लोगों को एसएससी नहीं बुलाएगी। तो जिस हिसाब से 9,000 या फिर 9,500 के आसपास बच्चों को क्वालिफाई करेंगे और जो बच्चे होंगे उसी में से ही एसएससी सेलेक्ट करेगी। तो मैं आप लोगों को वीडियो प्ले कर देता हूँ। हेलो। हेलो। सर, एसएससी से बोल रहे हो? हाँ जी। तो ये एसएससी सीएचएसएल 2018 का रिजल्ट कब तक आ जाएगा सर? कौन सा 18? एसएससी सीएचएसएल 2018 का सर। जून तक आ जाएगा। सर 30 जून तो फाइनल डेट बताई थी ना आपने? आप जून को आ जाएगा। 30 जून 20 जून नहीं, 10 जून को आ जाएगा। और सर एसएससी सीरियल 2019 के टायर 2 का मार्क्स और सीएच और टायर 3 का रिजल्ट कब तक आएगा सर? वेबसाइट पे देखा हूँ। तो ठीक है सर। ये देखिए, तो ये वाली जो रिकॉर्डिंग मैंने आप लोगों को प्ले की है, तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं कि आपका जो भी रिज़ल्ट है एसएससी सीएचएसएल 2018 के जो भी बच्चे हैं, उनका रिज़ल्ट 30 जून को एसएससी 100% दे देगा। तो नेक्स्ट अपडेट के लिए मैं आप लोगों को जल्द ही आपके अपने चैनल स्टडी एकेडमी पर जल्द ही हाजिर हो जाऊंगा। तो जितना हो सके उतना आप लोगों को इस वीडियो को शेयर करना है, जिससे जो सीएचएसएल 2018 के बच्चे और सीजीएल 2019 के जो बच्चे हैं, जो टायर 3 के रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, तो उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन बच्चों के पास सटीक जानकारी पहुंच सकती है। तो आप लोगों को जितना हो सके उतना आप लोगों को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को तक बिना कोई परेशानी के इजीली आपके अपने चैनल स्टडी एकेडमी पर उपलब्ध हो पाएगी। तो जय हिंद, जय भारत।